बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो मेरे दोस्त फार्मर कैसे हैं? मैं आपका दोस्त डॉक्टर शुएब और आज की वीडियो लेके आया हूँ अपने किसान दोस्त भाइयों के लिए जानवरों के रिलेटेड कि जानवरों के पेट में जो कीड़े हैं वो परवान चढ़ते रहते हैं नाकस खुराक की वजह से। मुख्तलिफ वजूहत होती हैं, उस वजह से हमारे जानवरों को क्या नुकसान होते हैं, इसको हमने कैसे कंट्रोल करना है, कौन सी डिवर्मिंग अच्छी है, इन 3-4 टॉपिक्स पे बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि जानवर के अंदर कीड़े जो हैं वो किसी किसी जगह पर परवान चढ़ते हैं और कैसे नुकसान पहुंचाते हैं। मुख्तलिफ किस्म के कीड़ा जात जो है वो जानवर के जिस्म में परवान चढ़ते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि पेट के कीड़े, जिसको आमतौर पर मुलाप कह देते हैं, ये होते हैं। इसके अलावा जिगर के कीड़े होते हैं। जिगर के कीड़े पैदा होने की वजह से जानवर कमज़ोर होना स्टार्ट हो जाता है, निडाल होता है, खाया पिया नहीं लगता, प्रॉपर जिगर काम नहीं करता। इसके अलावा छोटी आंत के कीड़े होते हैं, बड़ी आंत के कीड़े होते हैं। अगर छोटी आंत में या बड़ी आंत में कीड़े परवान हों तो उसमें जानवर जब खुराक हजम नहीं करता और जैसे खाता है वैसे ही वाह लगती रहती है और अक्सर औकात वाह से स्मेल आना भी स्टार्ट हो जाती है। यहाँ दिमाग के कीड़े होते हैं। इसके अलावा स्टोमिक मैदे के कीड़े होते हैं। मुख्तलिफ कीड़े जात का इलाज जो मुख्तलिफ तरीके से किया जाता है, लेकिन डिवर्मिंग में फार्मूलेशन जो है वो मिक्सअप होती है, उसकी वजह से जानवर को हम एक ही बार डिवर्मिंग करने से ठीक कर लेते हैं। इसका नुकसान क्या होता है कि जब जानवर के अंदर ये कीड़ा जात परवान चढ़ते हैं तो जानवर जो भी खुराक खाता है उसमें से 60% खुराक जो है वो कीड़े खा लेते हैं, खुद को लगाते हैं और जानवर हमारा कमज़ोर दिखाई देता है। इसलिए अक्सर औकात फील्ड में देखते हैं कि हमारे मालिक हज़रात जो होते हैं वो यही कहते हैं, उनका यही मसला होता है कि हमारा जो जानवर है हम इसको अच्छी खुराक डाल रहे हैं, वंडा डाल रहे हैं, खल डाल रहे हैं, दूध भी जानवर देता है, लेकिन दिन ब दिन कमज़ोर होता जा रहा है। इसकी क्या वजह है? उसकी सिंपल यही वजह होती है कि उसके पेट में कीड़े होते हैं और हम पूछें तो वो कहते हैं कि हमें याद ही नहीं है कि हमने कितने साल पहले डिवर्मिंग करवाई थी। जबकि साल में 2 दफ़ा जानवर की डिवर्मिंग होनी ज़रूरी है और जो फार्म्स होते हैं वहाँ पे 3 दफ़ा डिवर्मिंग हम करवाते हैं और होती है। वहाँ पे बड़ी लीटर की बोतल होती हैं, वो जानवर को हर 2 से 3 माह बाद डिवर्मिंग करवाते हैं ताकि जानवर के अंदर जो कीड़ा वगैरह कुछ चला जाता है तो वो ख़त्म हो जाए। ये कीड़ा बनता कैसे है? कीड़ा बनने का सिंपल जो देखा जाता है फील्ड में वो यही है कि नाकस खुराक होती है, मट्टी होती है, जैसे कि तूड़ी वगैरह डालते हैं जानवर को चारे में, या बारिश के मौसम में जानवर जो है वो चारे के साथ मिट्टी चले जाती है, जानवर वैसे वो मिट्टी वगैरह खा लेता है, तो उसकी वजह से जानवर के पेट में जो है वो कीड़े परवान चढ़ना स्टार्ट कर देते हैं और इनका इलाज जो है वो कम से कम हमें साल में 2 से 3 दफ़ा करना चाहिए, लेकिन हम प्रॉपर इनका इलाज नहीं करते। इसका सिंपल ट्रीटमेंट जो है वो ये है कि सबसे हमें अच्छी से अच्छी डिवर्मिंग करनी चाहिए। अच्छी डिवर्मिंग जो है वो पहली तो बेन टी है, जैसे ये दिखा रहा हूँ। बेन टी डिवर्मिंग जो है वो बहुत अच्छी है। ये एक जानवर की 50 ml की पैकिंग आती है और इसका जो रिज़ल्ट है वो 100% है। ये इम्पोर्टेड है। ये जानवर के अंदर और बाहर सारे कीड़ा जात को ख़त्म करते हैं। इसके अलावा दूसरी जो डिवर्मिंग है वो हेलमैक्स है। हेलमैक्स गोल्ड जो है इसका भी बहुत अच्छा रिजल्ट है। ये सेलमोर की है। ये भी जानवर के ओवरऑल जो कीड़ा जात होते हैं वो उनको ख़त्म करके जानवर को बेहतरी की तरफ लेके आती है। इसके अलावा जो मेडिसन है पंच पंच मेडिसन भी जानवर के अंदर जो मुख्तलिफ कीड़ा जात होते हैं उसको ख़त्म करते हैं और ये भी सेलमोर की ही है। इसके अलावा ठंडर जो है वो बहुत मशहूर है। ठंडर जो डिवर्मिंग है ये भी जानवर की 50 ml की पैकिंग आती है, बड़ी भी पैकिंग मिल जाती है, लेकिन छोटी 50 ml की जो पैकिंग है वो ही हम यूज़ करवाते हैं और एक जानवर के लिए बेहतरीन है। बेन टी और ठंडर एक ही फार्मूलेशन है लेकिन कंपनी डिफरेंट है। इसके अलावा जो है जानवर को हम कोशिश करते हैं कि अच्छी खुराक दें ताकि जानवर जो है वो हमारा तंदुरुस्त रहे और उसके अंदर जो कीड़ा जात हैं वो परवान बहुत कम चढ़ें। अगर हम प्रॉपर इसका ट्रीटमेंट नहीं करते तो जानवर को जो है वो वाह लग जाती है और जानवर आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोरी की तरफ आना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि अक्सर औकात फील्ड में देखते हैं कि जानवर को वाह लगती है, ट्रीटमेंट करते हैं, उसको अच्छी कुछ सीरप वगैरह स्कोरेक्स वगैरह पिलाते हैं तो जानवर का गोबर ठीक हो जाता है, लेकिन कुछ ही देर के बाद जानवर बाद में फिर गोबर करना स्टार्ट कर देते हैं और जानवर नुकसान में रहता है। जब हम गौर करते हैं तो जानवर के गोबर में या तो बुलबुले बनते हैं या बहुत गंदी किस्म की स्मेल आती है। मालिक से हिस्ट्री लेने के बाद पता चलता है कि गोबर से स्मेल आती है और पास से भी गुजरा नहीं जाता। तो इस बात से नोटिस करते हैं कि उसके पेट में कीड़ा जाता है और जानवर जो है वो कीड़ों की वजह से
तंदुरुस्त नहीं हो रहा, बार बार वाह लगती है और जानवर कमज़ोर होता जाता है। वो कुछ मालिक हज़रात को ये होता है कि वाह लगी में अगर जानवर की डिवर्मिंग करवाई जाएगी तो उसको और वाह लग जाएगी और वो बीमार हो जाएगा। ऐसा नहीं होता, इसलिए हमें डॉक्टर से रुजू करके प्रॉपर इसका ट्रीटमेंट करवाना चाहिए और साल में 2 दफ़ा डिवर्मिंग ज़रूर करनी चाहिए ताकि जानवर हमारा तंदुरुस्त और तवाना रहे। इसके साथ ही हमें तमाम हमारे दोस्त इजाज़त दें। कल हम एक नई वीडियो के साथ अपने दोस्तों के सामने हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।